यू शुड नो व्हाट इज हैपनिंग इन अयोध्या नाउ। चौड़ीकरण। नया घाट से लेकर शहादतगंज तक 14 किलोमीटर लंबा रामपथ बनाया जा रहा है, जिसके लिए सैकड़ों घरों और दुकानों को तोड़ा जा रहा है। इस रास्ते में आने वाली 30 मंदिरों और 12 मस्जिदों को भी हटाया जाएगा। अयोध्या की जनता चाहती थी कि ये बात अब तक पहुंचाई जाए, तो मैंने पहुंचा दी। वैसे हर सिक्के के 2 पहलू होते हैं, ये किसी के लिए विकास है तो किसी के लिए विनाश। फिलहाल होइए सोई जो राम रचि राखा, का करे तर्क बढ़ावे साखा। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में दे सकते हैं। जय श्री राम, जय अयोध्या धाम।